मेरा नाम रवि है और जो घटना मैं आज आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ उसे याद करके मेरा शरीर आज भी काँप जाता है। यह बात उत्तर भारत के एक छोटे से गांव की है। गांव के अंतिम छोर पर एक ऊंची पहाड़ी के शिखर पर एक पुराना सा घर था। उस घर तक जाने वाला रास्ता कटीले पत्थरों और नोकीले झाड़ियों से पटा हुआ था, जहाँ पे दिन के उजाले में भी कोई जाने का हिम्मत नहीं करता था। और जब भी कोई पूछता कि वह घर में आखिर कौन रहता है, तो गांव वाले का जवाब सिर्फ एक ही रहता, पता नहीं। लेकिन आधी रात को वह घर से किसी के सिसकने और बिलकने की आवाज जरूर आती है। कुछ कहते कि वहाँ पे एक पागल बूढ़ा रहता है, तो कुछ का मानना था कि वह घर वर्षों पहले श्रापित हो चुका था। बुजुर्ग बस इतना कहकर चुप हो जाते हैं। जो उस दहलीज को पार करता है वह पहले जैसा वापस नहीं आता है। और मैं इन अंधविश्वासों को एक झूठ मानता था। एक दिन मेरा दोस्त शहर से गांव आया और जब उसने वह घर की कहानी सुनी तो वह जोर से हंस पड़ा। भूत प्रेत कुछ नहीं होते रवि, चल आज रात उसी घर में गुजारते हैं। मैं शुरू में हिचकिचाया, लेकिन उसके जिद के आगे मैं हार गया। रात के 10:30 बजे हम हाथ में टॉर्च लिए पहाड़ी के तरफ बढ़ चलें। जैसे जैसे हम ऊंचाई पे चढ़ रहे थे तो हवा का तापमान गिरता गया। चारों तरफ एक ऐसी भयानक खामोशी थी कि झिंगुरों की आवाज भी गायब हो चुकी थी। आधे घंटे के संघर्ष के बाद हम उस खंडहर के सामने थे। टूटी हुई दीवारें, जंग खाया हुआ लोहे का दरवाजा और हवा के थपेड़ों से चरचराती हुई खिड़कियां। वह जगह किसी कसाई खाने की तरह डरावनी लग रही थी। तभी घर के भीतर से किसी स्त्री के रोने की धीमी मगर भयानक आवाज सुनाई दी। हम ठिठक गए। तभी अजय ने फुसफुसा के कहा, हाँ शायद यहाँ पे कोई सच में रहता है। फिर हमने जैसे ही धक्का देकर दरवाजा खोला, उसकी चीख जैसी चरमराहट ने मेरी धड़कनें तेज कर दी। अंदर धूल और मकड़ी के जालों का साम्राज्य था। रोने की आवाज अब ऊपर के मंजिल से आ रही थी। हिम्मत जुटा के हमने सीढ़ियां चढ़ने की कोशिश की। हर सीढ़ी पर पैर रखते ही हमें ऐसा महसूस होता था कि ठीक हमारे पीछे भी कोई कदम रख रहा है। मैंने बार बार पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ पे सिर्फ अंधेरे का साम्राज्य था। ऊपर पहुँचते ही हमने एक आधा खुला हुआ कमरा देखा। रोने की आवाज उसी कमरे के अंदर से आ रही थी। तभी अजय ने अचानक धीरे से वह दरवाजे को धक्का दिया। वह कमरा पूरी तरह खाली था, न कोई सामान न कोई इंसान, पर सिसकियां अभी भी गूंज रही थी। तभी एकाएक कमरा अपने आप जोर से बंद हो गया। हम दोनों घबरा गए और मैंने वह दरवाजे का हैंडल जोर से घुमाया, पर वह जैसे दीवार का हिस्सा बन गया था। तभी कमरे के कोने से किसी के नंगे पैरों की आहट आने लगी। टक टक टक। वहाँ पे कोई नहीं था, फिर भी आवाजें आ रही थी। मेरे हाथ थरथराने लगे। तभी अजय ने अपनी टॉर्च की रोशनी वह कोने में घुमाई और उस पल मेरा दम घुट गया। सफेद लिबास में एक स्त्री दीवार के तरफ
अपनी पीठ करके खड़ी थी। अजय ने कांपती हुई आवाज में पूछा, कौन है वहाँ? कोई भी जवाब नहीं मिला। धीरे धीरे वह आकृति हमारी तरफ बढ़ने लगी, लेकिन जैसे ही उसका चेहरा दिखने वाला था, मेरी टॉर्च अचानक झपझपाई और बुझ गई। अब वह कमरे में पूरा अंधेरा था और हमारे पास ही किसी के भारी सांसें की आवाज सुनाई दे रही थी। फिर मैंने पीछे मुड़कर देखा, वहां पे कोई भी नहीं था। तभी किसी ने मेरे कंधे पर बर्फ जैसे ठंडे हाथ रख दिए। मैं जोर से चीख पड़ा। उसी पल वह दरवाजा अपने आप खुल गया और हम अपनी जान बचा के वहां से भागने लगे। घर के बाहर निकलते ही पीछे से एक औरत की इतनी भयानक चीख सुनाई दी कि वह चीख सुन के मेरा कलेजा मुंह को आ गया। गांव पहुंचते ही हमारे हालत देखकर गांव के बुजुर्ग समझ गए कि हम लोग क्या देखकर आए हैं। तब उन्होंने हमें बताया कि 40 साल पहले एक भूकंप के हिस्सा वह घर को आधा तोड़ दिया था और जिसमें दबकर एक बुजुर्ग औरत की मौत हो चुकी थी। वह औरत का शव कभी नहीं मिला और आज भी जब मैं गांव जाता हूं और शाम ढलती है तो उस पहाड़ी पर वही खंडहर दिखाई देता है। कभी कभी हवा के साथ मुझे आज भी सिसकियां सुनाई देती है। अगर वह केवल हवा थी तो उस रात मेरे कंधे पर वह बर्फीला हाथ किसका था? और अगर वह हाथ किसी इंसान का नहीं था तो वह पहाड़ी के ऊपर वाले घर पे आज भी कौन है जो मुझे आज भी अपने पास बुलाता है? तो यह कहानी अब यहीं पे समाप्त होती है। कहानी आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।